Hello friends, in this video we will discuss the question answers of Elizabethan age. Okay, हम last अपनी video start कर चुके हैं, question answer series हम शुरू कर चुके हैं, तो आप please उनको भी देख लीजिए. और जो Elizabethan period पे हमने सारे writers, minor writers, major writers discuss किए हैं, dramatists, poets, उनको भी आप एक बार ज़रूर videos को देख लीजिए. So it is easy for you to answer these questions. Okay, so let us start our question answer series. Who wrote the sonnet True Love? My first question is, who wrote the sonnet True Love? Kisne likha hai? Answer is Shakespeare. Answer is Shakespeare. Okay, the next question is, which character says this? Kisne ye lines boli hai? How beauteous mankind is, O brave new world that has such people in it. किसने ये लाइन्स बोली है? फिर से रिपीट करती हूँ क्वेश्चन, विच कैरेक्टर सेज दिस? हाउ ब्यूटियस मैनकाइंड इज, ओ ब्रेव न्यू वर्ल्ड दैट हैज सच पीपल इन इट. आंसर इज मिरेंडा, जो प्रॉस्परस की बेटी होती है मिरेंडा, द टेम्पेस्ट में वो ये लाइन बोलती है. ये लाइन कौन से प्ले की है? द टेम्पेस्ट. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, the quality of mercy is not strained, it droppeth as the gentle rain from heaven. This is a quote from the play. The quality of mercy ki kisne baat kari thi, kisne kis mein baat kari gayi thi? The merchant of Venice, Sherlock ke liye bola tha. Theek hai, ye lines the merchant of Venice mein line boli thi. Theek hai, the next question is, about whom did Crumpton and Reckitt say? किसके लिए? Crumpton, CrumpTon, Crumpton and Rickett, RickeT, Rickett say. Question, I repeat the question. About whom did Crumpton and Rickett say? He found the drama crude and chaotic. He left it a great force in English literature. किसने बोला था ये लाइन्स? अबाउट होम डिड क्रैम्पटन एंड रिकेट ने किसके बारे में लाइन बोली थी? क्रिस्टोफर मार्लो. क्रिस्टोफर मार्लो. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, विच इज़ ए प्ले ऑफ ब्यूमंट एंड फ्लेचर. ब्यूमंट, BEAUMONT, ब्यूमंट एंड फ्लेचर, FLETCHER, फ्लेचर, इन विच द लीडिंग कैरेक्टर इज लाइसिपस. Which is a play of Beaumont and Fletcher in which the leading character is Lysippus, LYCIPPUS, Lysippus. कौन से Beaumont and Fletcher के कौन से प्ले में Lysippus नाम का कैरेक्टर था? द मेड्स ट्रेजडी. द मेड्स ट्रेजडी. हम एक एक वर्क को बिल्कुल डिटेल से मैं कराऊंगी, एक एक प्ले, ठीक है, अपने वीडियोस में, नेक्स्ट वीडियोस में. तो आप प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे न्यू नोटिफिकेशंस, मेरे न्यू वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहे. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द टेम्पेस्ट इज ए शेक्सपियरियन. द टेम्पेस्ट क्या है? शेक्सपियर का रोमांस. द टेम्पेस्ट इज शेक्सपियरियन रोमांस. The next question is, the oldest extant morality play is. सबसे oldest extant morality play कौन सा है? The question, I repeat the question. The oldest extant morality play is. Answer is the Castle of Perseverance. The Castle, CASTLE, Castle of Perseverance, PERSEVERANCE, Perseverance. Okay, the next question is, which of the following history plays is said to have the feature of romances? कौन सी history play में romances के features थे? Henry VIII. okay, Henry VIII. इसमें मैंने आपको options नहीं दिए, directly मैंने question बोला है, लेकिन Henry VIII, you have to remember this, Henry VIII में भी features थे romances के. okay, and the next question is, what was the period in which Shakespeare wrote his romances? कौन से period में Shakespeare ने अपने romances लिखे थे?
1604 to 1612. The answer is 1604 to 1612. You have to remember this. This is very important question. The next question is, who first used the term romances in relation to Shakespeare's last play? Who first used the term romances in relation to Shakespeare's last play? Answer is Edward Dowden. Edward, E-D-W-A-R-D, Edward Dowden, D-O-W-D-E-N, Dowden. Okay, the next question is Epheus, E-U-P-H-U-E-S, Epheus, The Anatomy of Wit, जो जॉन लिली ने लिखी है. The Anatomy of Wit was written in the year 1578. Answer is 1578. कब लिखी गई है? 1578. जॉर्ज पेले ने लिखी है. डॉन एड्रियनो. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज डॉन एड्रियनो डी अर्मेडो इज ए कैरेक्टर इन डॉन डी यू एन डॉन एड्रियनो ए डी आर आई ए एन ओ एड्रियनो डी अर्मेडो डी ई डी अर्मेडो ए आर एम ए डी यू अर्मेडो इज ए कैरेक्टर इन किस में थे कैरेक्टर लव लेबर लॉस्ट लव लेबर लॉस्ट रिटन बाय शेक्सपियर द नेक्स्ट क्वेश्चन इज टम्बरलेन द ग्रेट कब लिखी गई थी द उन्होंने पब्लिशिंग डेट्स पूछी है ठीक है तो यू हैव टू रिमेंबर दिस टम्बरलेन द ग्रेट जो क्रिस्टोफर मार्लो की है वो कब लिखी गई थी 1587 द स्कूल ऑफ एब्यूज इज रिटन इन 1579 पैराडाइज रिगेन्ड इज रिटन इन 1671 एनाटॉमी ऑफ मिलनचोली इज रिटन इन 1621 ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज द फर्स्ट कंप्लीट इंग्लिश ट्रांसलेशन द फर्स्ट कंप्लीट इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ एलियड एंड ओडिसी वेयर मेड बाय किसने फर्स्ट कंप्लीट ट्रांसलेशन एलियड एंड ओडिसी का किया था जॉर्ज चैपमैन जी ई ओ आर जी ई जॉर्ज चैपमैन सी एच ए पी एम ए एन चैपमैन ओके द नेक्स्ट क्वेश्चन इज ए गेम ऑफ चेस इज डैश द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द ए गेम ऑफ चेस इज डैश क्या है ए गेम ऑफ चेस एन एलिगरी इट इज़ एन एलिगरी नेक्स्ट क्वेश्चन इज हु कॉल स्पेंसर द पोएट्स पोएट किसने बोला था ये स्पेंसर को पोएट्स पोएट ये सारे हम डिस्कस कर चुके हैं अपनी लास्ट वीडियोस में तो प्लीज़ जिसने भी अभी मेरी वीडियोस लास्ट वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज़ मेरी लास्ट वीडियोस देखिए और उसके बाद में ट्राई टू आंसर दिस क्वेश्चंस ओके तो हु कॉल स्पेंसर द पोएट्स पोएट चार्ल्स लैम द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द फर्स्ट इंग्लिश प्ले इन ब्लैंक वर्स इज द फर्स्ट इंग्लिश प्ले इन ब्लैंक वर्स ब्लैंक वर्स में फर्स्ट इंग्लिश प्ले कौन सा था गौरबड़क गौरबड़क ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज बैकन्स न्यू अटलांटिस बी ए सी ओ एन बैकन्स न्यू अटलांटिस फ्रांसिस बैकन की बात हो रही है जो उन्होंने न्यू अटलांटिस लिखा है इज मॉडल ऑन न्यू अटलांटिस में उन्होंने किस चीज़ के लिए बोला है किसके ऊपर मॉडल किया गया है वो प्ले यूटोपिया मॉडल ऑन यूटोपिया ए न्यू वर्ल्ड बोला है उन्होंने न्यू अटलांटिस मीन्स ए न्यू वर्ल्ड जो पिलर के बीच में से शिप जाती है आई एक्सप्लेन इन माई लास्ट वीडियो सो प्लीज़ आप लास्ट वीडियो देखिए सारे आंसर आप तभी कर पाएंगे तो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द फॉरेस्ट ऑफ आर्डन अपीयर्स इन फॉरेस्ट ऑफ आर्डन किस में कौन से प्ले में आता है तो एज यू लाइक इट रिटन इन शेक्सपियर फॉरेस्ट ऑफ आर्डन अपीयर्स इन एज यू लाइक इट ओके तो आर 20th क्वेश्चन इज द टेम्पेस्ट इज ए शेक्सपियरियन रोमांस ये मैं पहले पूछ की हूँ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सिनिकन ट्रेजेडी ऑफ ब्लड इज बेस्ड ऑन द थीम ऑफ सिनिकन ट्रेजेडी ब्लड सिनिकन ट्रेजेडी ऑफ ब्लड इज बेस्ड ऑन द थीम ऑफ रिवेंज इसमें बहुत ज़्यादा ब्लडशेड होता है
ये टोटली रिवेंज के ऊपर बेस्ड है. ओके, तो सिनेकन ट्रेजेडी जो है शेक्सपियर की टीनेस एड्रोनिकस जो है वो भी सिनेकन ट्रेजेडी है. बहुत ज़्यादा उसमें ब्लडशेड दिखाया गया है. ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ आर 21st क्वेश्चन इज सिडने एपोलॉजी फॉर पोइट्री इज़ ए रिप्लाई टू. सिडने ने जो एपोलॉजी ऑफ पोइट्री लिखी है इज़ ए रिप्लाई टू किसके रिप्लाई के लिए लिखी है? द स्कूल ऑफ एब्यूज़ के रिप्लाई देने के लिए उन्होंने ये लिखी थी. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ एवरी मैन इज़ एन एग्ज़ाम्पल ऑफ मोरालिटी प्ले. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ द स्पेनिश अर्माडा वॉज डिफीटेड इन द ईयर. द स्पेनिश अर्माडा वॉज डिफीटेड इन द ईयर. कौन से ईयर में डिफीट किया गया था स्पेनिश अर्माडा को? एलिजाबेथ के जो टाइम पीरियड में ये इन्होंने अटैक किया था, 1588. द आंसर इज 1588. द लास्ट क्वेश्चन इज ग्लोरियाना इन द फेरी क्वीन रिप्रेजेंट. ग्लोरियाना इन द फेरी क्वीन जो ग्लोरियाना कैरेक्टर है फेरी क्वीन में वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? क्वीन एलिजाबेथ को. स्पेंसर ने ये बुक डेडिकेट करी थी क्वीन एलिजाबेथ के लिए, लिखी थी, इसीलिए उन्होंने ग्लोरियाना नाम का कैरेक्टर क्वीन एलिजाबेथ को ही रिप्रेजेंट कर रहा है. ठीक है, तो प्लीज़ वॉच लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल. मैं ऐसे ही सारा आपका नेट का सिलेबस कवर करूँगी, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए. थैंक यू.